be hearing this sound of the rain. One of the last questions were, how do you retain your confidence when you're shooting in public? So the problem is कि जब आप outdoor shoot करते हैं, when you're a beginner or आप start कर रहे होते हैं vlogging or otherwise you're making documentaries or a random video, people they look at you, they stare at you, at times they even laugh at you. तो आपको क्या करना चाहिए? Just keep doing your job. If we look at our lives in Pakistan, especially all over the world, I shouldn't be mentioning Pakistan. हर जगह ऐसे होता है कि लोग आप अगर कुछ हटके करते हैं तो लोग आपका मजाक उड़ाते हैं, बातें करते हैं. बट वन थिंग you should keep in your mind. एक मैं इंटरव्यू सुन रहा था एक वर्ल्ड वॉर 2 के वेटरन का. ओके, वो एक सीज़न है हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, उसमें तो ही वॉज द इंटरव्यू ही वॉज आस्किंग के आपको इतने ज़्यादा टफ सिचुएशन में रहना पड़ता था, आपको खाने को कुछ नहीं मिलता था, टैंक्स में सोना पड़ता था और 50 डिग्रीज टेम्परेचर में, तो आप लोग कैसे मैनेज करते थे? तो ही द सोल्जर एक्चुअली रिप्लाइड के वन थिंग अबाउट getting into the toughest situations in your life is once you start living that life you get used to it. तो मैं भी यही कहूँगा कि once you start recording in public, तो 4 दफ़ा 5 दफ़ा even maybe 10 times, after 10 times you get used to it. So one of the last questions were कि ऐसा क्या हो सकता है कि मैं vlogging छोड़ दूँ? So what would be the reason? तो अगर मुझे ये फील होगा कि मेरी वजह से कोई नेगेटिविटी फैल रही है, मे बी आई विल skip vlogging, because thank God I'm not a journalist, because मैंने my political vlogs they are different, और जो journalist हैं जो political situation update करते रहते हैं on YouTube and Facebook, the dynamics has been changed. A lot of people who watch TV now watch YouTube channels. I'm also one of those. So the political vlogging is quite dark and stark. The political situation of our country is all the time changing and uncertain. So when I keep recording political vlogs, I feel like somehow one way or the other I'm getting into that negative world. It's really a tough job. But ये जो आपकी lifestyle vlogging है या home vlogging है, travel vlogging है, it's different. You feel like you're connected with the people. One last question is about the length of the vlog and the frequency. I would suggest I like short length vlogs. मैं ये कहूँगा कि not more than 15 minutes. आजकल तो टिकटॉक का ज़माना है, 15 सेकंड 30 सेकंड वीडियोस लोग देखना पसंद करते हैं, इससे ज़्यादा नहीं. अगर आप यूट्यूब पे प्रैंक्स भी देखें तो वो प्रैंक्स जो 5 मिनट्स लेंथ के होते हैं वो सबसे ज़्यादा देखे जाते हैं. सो शॉर्ट लेंथ वीडियोस के व्यूअर्स ज़्यादा हैं. लोगों के पास इतना टाइम नहीं है कि वो आपकी एक तफसील जो है वो, बेशक आपने हार्ड वर्क किया हो, कुछ लोगों के व्लॉग्स बहुत अच्छे होते हैं बट वो लेंथी होते हैं, 30 मिनट्स 20 मिनट्स. सो आई वुड सजेस्ट के कीप योर व्लॉग अंडर 15 मिनट्स. मेरा एक व्लॉग 2.5 मिनट का भी है, 2 minutes 34 seconds. सो आई पर्सनली लाइक टू रिकॉर्ड शॉर्ट व्लॉग्स. हैपनिंग होना चाहिए, इवेंटफुल होना चाहिए, उसमें आप बहुत सारे कुछ ऐड करें थोड़े टाइम में, तो दैट वुड वर्क. एंड फ्रीक्वेंसी आई वुड सजेस्ट 2 व्लॉग्स अ वीक. उन लोगों को वो आपके व्लॉग्स इसलिए नहीं देख रहे होते कि वो इंतज़ार कर रहे होते हैं कि आप क्या कर रहे हैं अपनी लाइफ में, और आप ऐसा भी वैसे एक लेवल आता है कि जब आप इंतज़ार करते हैं. मतलब मैं अगर अपने पॉलिटिकल मेंटोर बताऊं तो वो इमरान रियाज खान है. मैं उनके व्लॉग्स का वेट करता हूं.
और भी कुछ एक दो इस तरह के व्लॉगर्स हैं जिनके व्लॉग्स का मैं वेट करता हूँ, बट वो एक दो ही हैं। तो हर व्लॉगर का कोई वेट नहीं कर रहा होता, स्पेशली व्हेन यूर लाइफस्टाइल व्लॉगर। तो लोग जो हैं वो आपको 2-4 दिन बाद ही देखना पसंद करते हैं। तो आई वुड सजेस्ट के twice a week. Okay, let's end this vlog. I'm already advocating short vlogs, but I am feeling like I'm recording too much. That would be the longest vlog. So, cut the story short. I tried to answer the questions, and अगर फिर भी किसी को कोई और भी question है, कुछ और पूछना चाहते हैं, तो write in the comment section. I will try to answer in the next vlog. Thanks.